अरे ये तो रेड कलर की लायन है। मैं देखता हूँ इसके ऊपर टच करने से क्या होता है। अरे मेरा बॉडी का कलर तो पूरा रेड कलर हो गया। अरे ये तो ब्लू कलर की लायन है। मैं देखता हूँ इसके ऊपर टच करने से क्या होता है। अरे मेरा बॉडी का कलर तो पूरा ब्लू कलर हो गया। अरे ये तो येलो कलर लायन है। इसके ऊपर टच करने से मैं इस दुनिया का सबसे सुंदर पंछी बन जाऊंगी। मैं जब तक इस लायन के ऊपर टच कर रही हूँ, अब सभी फ्रेंड मेरे वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। देखो देखो फ्रेंड, मेरा बॉडी का कलर कितना